हेलो एवरीवन, क्या आप लोग को सर्दी जुकाम बार बार लग रहते हैं और छींके भी आ रहते हैं, नाकों से पानी निकल रहते हैं और सर्दी जुकाम से एकदम दिक हो गए हैं, ठीक नहीं हो रहे हैं। तो आज हम लाए हैं ये एक रामबाण नुस्खे। इससे बूढ़े से लेके बूढ़ों के तक इसे यूज कर सकते हैं और ये समस्या से निजात पा सकते हैं। इसके बनाने के लिए हमें हमारे घर में ही पाया जाता है, ये हमारे रसोड़े घर में इसके प्रयोग करके हम अपने सर्दी जुकाम के ठीक कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत असरदार नुस्खे है। ये आयुर्वेद में प्रयोग किया जाते हैं, क्योंकि हम इससे 5 वर्ष से कोरोना से अभी तक हम इससे यूज में ला रहते हैं। अपने परिवारों को और दूसरों को हम सजेशन करते हैं। इससे बहुत लोग को एकदम आराम मिल रहे हैं, इसीलिए हम इसके प्रयोग करते हैं। जब भी जुकाम हो, सर्दी हो, इसके हम बनाकर हम खा लेते हैं। अब हम लगते हैं इसके बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहते हैं। मैंने 1 इंच का अदरक का ये छिलका उतार कर धोकर लिया हूँ। इस अदरक में एकदम लोकप्रिय नेचुरल ये कफ के लिए रेमेडी है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी एंड एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जिससे गले की खराश को शांत करके वायु मार्ग में आराम मिलता है और श्वास प्रश्वास पथ के सूजन के कम कर देता है और खांसी में आराम मिलता है। इसमें इतने ही नहीं, इसमें बहुत सारा फायदा है। ये तो हम और खांसी हो रहा है तो इसके थोड़ा सा टुकड़ा मुख पर डाल ले, खांसी नहीं होगी। और इसके हम क्या करेंगे, ये हम काउथ कोल्ड खांसी के लिए हम इसके रेमेडी बना रहे हैं और हम इसके 1 चम्मच निकाल कर रस लेंगे। इस अदवा के हम कद्दूकस करके इसके रस हम 1 चम्मच के बराबर निकाल लेंगे। 1 गिलास गर्म पानी में आधी चम्मच रॉक साल्ट डालकर इससे गरारे करें, क्योंकि गरारे करने से हमारे थ्रोट में इन्फेक्शन है, सूजन हो और दर्द हो रहा है, इससे बहुत राहत मिलता है, क्योंकि ये रॉक साल्ट में इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज पाया जाता है। आलमंड काउथ एंड कोल्ड के लिए बहुत फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें न्यूट्रिशनल गुण पाया जाता है, जैसे कि विटामिन ई, जिंक प्रशस्त मात्रा में पाया जाता है। इससे हमारे इम्यून फंक्शन को भी मजबूत बनाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, इससे हमारे शरीर के रोगों से फाइट करने में बचाता है और बैक्टीरिया वायरस के मारने के इसमें क्षमता होता है। ये हमारे काउथ कोल्ड के लिए एकदम ही फायदेमंद है। यहाँ पर हम 5 ये बादाम लेंगे और हम 2 छुहारे लेंगे, सूखा छुहारे। इसमें भी एकदम विटामिन सी अच्छा स्वस्थ होता है और संक्रमण से लड़ने में मदद करता है। एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है और विटामिन B1, B2, B3, A1 पाया जाता है। इससे हमारे सर्दी जुकाम में बहुत राहत मिलता है। अब हम ये दोनों चीज़ को अच्छे तरह से पानी में धो लेंगे और ये दोनों को हम देखिए कितने फुहर निकला पानी में। ये दोनों को धोकर हम एक कपड़े में लेकर इससे हम लेंगे। ये छुहारे के हम बीज निकाल कर टुकड़ा टुकड़ा में हम कर लिया है और इसके हम मिक्सी में पीस लेंगे। हम यहाँ पर छुहारे और आलमंड के क्रश करके लिए होंगे थोड़ा से पानी और इसमें हम डाल देंगे ये छुहारे आलमंड के मिक्सर और इससे हम पकाने के लिए और डालेंगे। इस पर हमने यहाँ 1 चम्मच के बराबर जैगरी लिए हैं। जैगरी का तासीर गर्म होता है और इसमें विटामिन
प्रशस्त मात्रा में पाया जाता है और आयरन पाया जाता है, जिससे कि हमारे काउथ कोल्ड में चाहे बहुत राहत मिलता है। इसके हम पूरे डाल देंगे और हम इस पर डालेंगे एक पिंच हल्दी पाउडर। ये हल्दी पाउडर हमारे काउथ कोल्ड के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी एंड एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जो कि हमारे सोर थ्रोट को अच्छा करता है और हमारे मकस को, खखार को बाहर निकालने में मदद करता है। और हम लेंगे यहाँ पर 1 चिमटी रॉक साल्ट, अदरक के रस लेंगे हम यहाँ पर 1 चम्मच। इसको हम पका लेंगे 2 मिनट तक। देखिए ये हमारे मिक्सर पक गए हैं और हम इसको लेना कैसे, हम इसके खाना के बाद और पहले ले सकते हैं, और ये दिन में 3 टाइम और 2 टाइम ले सकते हैं। इससे बहुत आराम मिलता है। बड़ों के लिए 1 चम्मच और बच्चों के लिए आधे चम्मच इनको दे। बच्चों हमारे खुशी के साथ खाएंगे। हमारे कोल्ड, काउथ, नाक को बहना, छींके आना सब ठीक हो जाते हैं। इससे हम 4-5 वर्ष से हम प्रयोग में लाते हैं। हेलो दोस्तों, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करो और दोस्तों में शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे, क्योंकि इससे जब हम ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप देख पाएंगे। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।